आप देख सकते हैं मंच के बाईं ओर से कर्नल विजय प्रताप सिंह सेना मेडल के नेतृत्व में ऑपरेशन सिंदूर में भारत की जीत का परचम बड़ी शान से लहराते प्रहार मुद्रा में स्वदेश में आधुनिक हथियारों से लैस भारतीय सेना के लाइट हेलीकॉप्टर्स ध्रुव और रुद्र। पहला स्वदेश निर्मित गोलीबार आप देख सकते हैं, इस पर रेडार लगा है जो दुश्मन के इलाके में काफी गहराई तक झांक सकता है। साथ ही सैटेलाइट कम्युनिकेशन भी दिया गया है। इस पर रॉयटर्स